नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर पब्लिक सर्विस कमीशन में। जैसे कि आप सभी जानते हैं, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अभी एक नोटिफिकेशन निकाला गया था और 2-3 प्रकार की पोस्ट निकाली गई थी। एक तो कोर्ट मास्टर की पोस्ट निकाली गई थी, एक सीनियर पर्सनल असिस्टेंट की पोस्ट निकाली गई थी और एक पर्सनल असिस्टेंट की पोस्ट निकाली गई थी। बहुत सारे बच्चों ने ये फॉर्म भरे भी थे। अब जो है इन एग्ज़ाम्स की जो है टाइपिंग टेस्ट डेट जो है अनाउंस कर दी गई है। आप सभी का ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया। स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं 3 जनवरी कल ये ऑफिशियल नोटिस सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डाला गया था। तो जिन जिन बच्चों ने ये फॉर्म भरा था वो अपनी तैयारी टाइपिंग टेस्ट की और तेज़ कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी जो अब एग्ज़ाम डेट है टाइपिंग टेस्ट की वो रिलीज़ कर दी गई है। तो आइए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ ऑफिशियल नोटिस में क्या कुछ यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे देख लेना, ये नोटिस डाला गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया रिक्रूटमेंट सेल के द्वारा ये नोटिफिकेशन आया है। यहाँ से आप डेट भी देख सकते हैं, 3 जनवरी 2025 का ये नोटिस है, यानी कि कल का ये नोटिस है। और यहाँ पे ये क्या बताया गया है, कंडक्ट ऑफ टाइपिंग स्पीड टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ कोर्ट मास्टर, शॉर्ट हैंड, सीनियर पर्सनल असिस्टेंट एंड पर्सनल असिस्टेंट रिगार्डिंग। तो ये 3 पोस्ट हैं, कोर्ट मास्टर, शॉर्ट हैंड, सीनियर पर्सनल असिस्टेंट और पर्सनल असिस्टेंट की जो टाइपिंग टेस्ट है वो यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई है। तो आइए दिखा देता हूँ आपको क्या आपकी जो है डेट यहाँ पे रिलीज़ की गई है। तो यहाँ पे देख लेना, टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर फॉर द टेस्ट ऑफ कोर्ट मास्टर, शॉर्ट हैंड, सीनियर पर्सनल असिस्टेंट एंड पर्सनल असिस्टेंट विल बी हेल्ड ऑन ट्यूसडे जनवरी 21 2025। तो ट्यूसडे के दिन जनवरी 21 2025 को जो है आपकी तीनों पोस्टों की, कोर्ट मास्टर की, सीनियर पर्सनल असिस्टेंट की और पर्सनल असिस्टेंट की जो शॉर्ट हैंड है वो कंडक्ट करवा ली जाएगी सेपरेट फॉर ईच अदर। तो अलग अलग जो है ये तीनों की जो शॉर्ट हैंड है तीनों की अलग अलग जो है कंडक्ट करवाई जाएगी एट 23 सिटीज़ अक्रॉस इंडिया, सब्जेक्ट टू द नंबर ऑफ कैंडिडेट रजिस्टर्ड फॉर ईच टेस्ट सिटी। तो ये बताया गया है 23 जो सिटी है, शहर हैं भारत के, उनमें ये कंडक्ट करवाया जाएगा। और आपकी अब जो डेट है वो आ चुकी है, यहाँ पे मैं दोबारा से लिख देता हूँ, 31 जनवरी 2025 को जो है आपका टाइपिंग टेस्ट की जो है डेट आ चुकी है। ठीक है, तो अपनी तैयारी भाई और तेज़ कर दीजिएगा। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो है ये रिलीज़ किया जा चुका है। अब आपकी जो ऑफिशियल डेट है वो आ चुकी है और आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें, लगातार तैयारी करते रहें। और कोई भी अगर आपका डाउट है या क्वेरी है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। और इससे रिलेटेड आप एवरीथिंग डिटेल और अपडेट्स लेने के लिए चैनल को अभी ज्वाइन कर लीजिएगा। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन बटन को टैप कर लेना, ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। और यूट्यूब पर हमारा जो टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से हमारा टेलीग्राम जो चैनल जो है वो ज़रूर ज्वाइन कर लेना, ताकि सारी अपडेट्स जो है वो आपको मिलती रहे। क्योंकि यूट्यूब जो है कई टाइम जो है अपडेट भेजने में नाकाम कर देता है या नोटिफिकेशन भेज नहीं पाता। उस केस में आपको टेलीग्राम पर एट ए टाइम जो है आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आपकी जो सुप्रीम कोर्ट की, कोर्ट मास्टर की और जो सुप्रीम कोर्ट मास्टर और सीनियर पर्सनल असिस्टेंट और पर्सनल असिस्टेंट की अब टाइपिंग डेट आ चुकी है। यहाँ पे एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ, जो आपकी डेट है वो आ चुकी है। तो अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें। यहाँ पे देख लेना, 21 जनवरी 2025 को आपका जो है एग्ज़ाम होने वाला है। अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।